विपुल परिमाणर कप सिरप जबत कला बलांगीर पुलिस 14,400 बोतल कप सिरप जबत करने सह दुई जन को गिरफ्त कर पुलिस। लॉकडाउन समय मापिछंती अंतरराज्य निशा बेपारी। ते बलांगीर एसपी एवं तांको टीम तुरकेला थाना कंदागाड़ जंगल भितर एक ट्रक रे कप सिरप चालाण होतिबा नै सूचना पाइथिले। तेबे तुरकेला पुलिस एवं कंटाबांझी थाना अधिकारी पूरा टीम सहित चढ़ाऊ करथिले। दुई जन को काबू करबा सह कप सिरप बोझे ट्रक जबत करथिले। एथिरो 90 पेटी कप सिरप जबत होइथिला। जंगल भितरे कप सिरप निशा बढ़ाइबा पई सेथिरे निशा टैबलेट मिसा जाउथबा बेले पुलिस चढ़ाऊ करथिला। एहासो किछि निशा टैबलेट एवं नगद 13,000 टंका मध्य पुलिस जबत करछि। जना पड़ी कि विपुल मात्रा रे माने लक्ष लक्ष टंका रे माने कप सिरप ये जो आनी चंती बाहर स्टेट रु और एठी ताकू एज अ ड्रग बोली बिक्री करे। ट्रक जो कर्नाटक रजिस्ट्रेशन अच्छी किंतु तार जो ओरिजिनल सप्लायर अच्छी तार आम इन्वेस्टिगेशन चली एबे आम आशा करुचु कि आम से सप्लायर सब फाइनेंशियल क्रेडेंशियल देखिबो तांकर रोल देखिबो ए क्राइम भितर जदि से माने इनवॉल्व अछंती आम तांको ऊपर भी कार्यवाही करिबो। प्रतिनिधि ज्योत्ना राणी दास जोड़ी ज्योत्ना जो कप सिरप जबत होती पाखापाखि 14,000 कप सिरप रोचे तेरे केते जन ए सामिल रही क्यों रैकेट आ पछरे काम करुच्ची कप सिरप रे निशा टैबलेट मिसाई बाजार को छड़ा जाउची। देखो लिपि वर्तमान बलांगीर पुलिस को आज एसपी जोटा अच्छी तत्वावधान गोटे बड़ सफलता मिली जो देखिपे 1400 रु ऊर्ध 14,400 कप सिरप बोतल जबत होती जो बोतल गुड़िकर आनुमानिक मूल्य 20 लाख रु अधिक टंका बोली कहुच्छे गोटे बड़ गाड़ी जबत होती। तो निश्चित भाव ये कप सिरप गुड़िक जिते तुरेकेला थाना अंतर्गत गोटे जंगल भितर से गाड़ी रू अन्य गाड़ी को जिते बेले कप सिरप गुड़ी को निशा बटिका दि जाउथला सही समय निशा औषध मिसेकी ताको आहुरी निशा करबा पय औषध मिसाउथला प्रत्येक कप सिरप बोतल सही समय पुलिस कौन सूत्र रे से खबर पाई कि तुरेकेला थाना अधिकारी एवं कंटाबांझी थाना आईआईसी मिलित क्रमे टीम नेकी चढ़ऊ करथिले एवं कप सिरप सहित गोटे बड़ ट्रक एवं 2 जन लोक गिरफ्त करिसंती। तो निश्चित भाव एटा ए ट्रक टी जते आपण देखंतु ताहा ओडिसा रो बाहर राज्य रो थिला एवं बाहर राज्य रो एते कि विपुल परिमाण कप सिरप ओडिसा को आसीथिला ता पुणी कंटाबांझी रो गोटे जंगल भितर सेठू कहा जाउछि जे पुलिस अनुसार सेठू सप्लाई करा जाउथिला अन्य जो डिस्ट्रीब्यूटर माने थिले जो माने तांगठू नउथिले। तो निश्चित भाव आपण देखंतु ए ट्रक टी गोटे विभिन्न रास्ता देकी विभिन्न अंचल देकी आसी किंतु कौन से जगार धरा पड़नी जिते बेले कंटाबांझी पुलिस खबर पाई चढ़ऊ करथिला एवं गिरफ्त कराइला। तो निश्चित भाव आम ये गोटे प्रश्नवाची सृष्टि होची लिपि जे एही समय रे लॉकडाउन रो सुजोग नै कि कप सिरप व्यवसाय हैला कि निशा कारोबारी माने से माने माती छंती तांकर जोटा सक्रिय अछंती से माने निजर व्यवसाय को जारी रखी छंती। तो निश्चित भाव एई भली समय रे गोटे कप सिरप भली निशा व्यापार जिते बेले करा जाउथिला एवं पुलिस धरिछि निश्चित भाव गोटे बड़ सफलता कहबा कारण एतिकी विपुल परिमाण रे कप सिरप जबत होछि ता सहित निशा बटिका मध्य जबत होछि जो निशा बटिका कप सिरप रे मिसा जाए एवं मिसेइले तार जो निशार परिमाण द्विगुणित होता है एवं आप देखा से कप सिरप बोतल गुड़िकर मूल्य रही जोटा प्रिंट मूल्य रही 127 टंका किंतु ताको अत्यधिक दर रे से माने बाजार रे बिक्री करथुले। तो निश्चित भावे गोटे बहुत बड़ रैकेट जोटा पर्दाफाश कराइछि बलांगीर एसपी अधीन रे एवं आईआईसी कंटाबांझी एवं आईआईसी तुरेकेला तांकर मिलित क्रमे गोटे बड़ सफलता हासिल करिछि एवं अन्य दिग गुड़िक एटा को जगार आसला आहुरी को जगह को जीवार थिला या पछरे किए मास्टर माइंड रही एवं एमानकर जो व्यवसायटा को जगार काम करे बलांगीर जिल्ला रे एवं जोस्ना जो 2 जन को गिरफ्त करा जायछि सेमानक सह आउ के सामिल अछंती कि देखो 2 जन जो माने थिले जे बाहर राज्य रो से मानको 2 जन को गिरफ्त करा जायबा सह स्थानीय गोटे लोक को मध्य गिरफ्त कराई। तो कहबा 3 जन को गिरफ्त कराई कर्नाटक रो 2 जन जो ड्राइवर एवं आउ जने गाड़ी रे तांको सहयोगी एवं बलांगीर जिला तुरेकेला अंतर्गत आउ जने व्यक्ति को मध्य गिरफ्त करा जायछि। तो निश्चित भावे लोक साधारण जोटा हमर
ଏହି ଅଞ୍ଚଳରେ ଲୋକମାନଙ୍କର ସମ୍ପୃକ୍ତି ରହିଛି ଏଥିରୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ଜଣା ପଡୁଛି କାରଣ ସେମାନେ ଯେତେବେଳେ ବାହାର ରାଜ୍ୟରୁ ଆସୁଛନ୍ତି ଗୋଟେ ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରେ ଯୋଉ ଜାଗାକୁ ସାଧାରଣ ଲୋକ ଯିବା ପାଇଁ ଭୟ କରିଥାନ୍ତି କିମ୍ବା ସେଇ ଜାଗା ବିଷୟରେ ଖବର ନଥାଏ ସେହି ଜାଗାରେ ଏମାନେ ଲୁଚା ଛପା ନିଜର କାମ ଜାରି ରଖିଥିଲେ ତ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ପୋଲିସ ତଦନ୍ତ କଲେ ଆହୁରି ଅନେକ ଦିଗ ଜଣା ପଡିବ ଯେ ଏଥିରେ ଅନ୍ୟମାନେ ଆଉ କିଏ କିଏ ଲୋକାଲ ଲୋକ ସମ୍ପୃକ୍ତି ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ଏଇ ବ୍ୟବସାୟ କିଭଳି ଭାବେ କୋଉ ଜାଗାରୁ ଅପରେଟ କରାଯାଇଛି ଏହାର ମାଷ୍ଟର ମାଇଣ୍ଡ କିଏ ଅଛି ବା କିଙ୍ଗ ପିନ୍ କିଏ ଅଛି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଜଣା ପଡିବ ବୋଲି ଆଶା କରାଯାଇଛି ଏବଂ ଦେଖୁଛୁ ବାରମ୍ବାର ବଲାଙ୍ଗୀର ଜିଲ୍ଲାରେ ଏଭଳି ଭାବେ କଫ୍ ସିରପ ଗୁଡିକ ଜବତ ହେଇଥାଏ ବିପୁଳ ପରିମାଣ ଏବଂ ବହୁ ଦିନ ବ୍ୟବଧାନରେ ଏଇ କଫ୍ ସିରପ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜବତ ହେଇଛି ତାହା ପୁଣି ଲକଡାଉନ ସମୟରେ ଶନିବାର ରବିବାର ଯେତେବେଳେ ବନ୍ଦ ରହୁଛି ସେହି ସମୟରେ ଏମାନେ ନିଜେ ସକ୍ରିୟ ହୋଇଛନ୍ତି ଟ୍ରକ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ସେମାନେ ଚାଲାଣ କରିବାର ରାସ୍ତା ଆପଣେଇ ନେଇଥିଲେ ଯାହାକି ପୋଲିସ ସଫଳତା ପାଇছে ସେଥିରେ ଲିପି धन्यवाद ज्योत्ना आपणकर तमाम सूचना पाई।